सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल द इंटेग्रिटी हैकर पे। तो आज कोई एक्सपेरिमेंट नहीं, कोई धमाका नहीं, कोई कहीं कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि अभी टाइम हो रहा है रात के 1:30 और आज मैं आप लोगों को सुनाने वाला हूँ 5D साउंड इफेक्ट। तो उसके लिए आपको बस जरूरत होगी एक हेडफोन की, और आप कहीं पे आराम से बैठ जाइए। उसके बाद अपने कानों में ये हेडफोन लगा लीजिए और बस अपने आंखों को मूंद के बस इस साउंड का मजा लीजिए। तो अब बस करते हैं वीडियो को शुरू। 4, 3, 2। हे गाइस, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। और अगर ये वीडियो आपको रियली में अच्छी लगी तो बस इस वीडियो को कर देना एक लाइक। आज का लाइक एम रखते हैं 5 कर देना। 5 लाइक बहुत है। ओके, तो मिलते हैं आपसे इसकी अगली वीडियो पे। तब तक के लिए जय हिंद।